आज देखते हैं हम यूसुफ बेटा की कहानी में क्या होता है। चलो हम सबसे पहले किसके पास चलें? सबसे पहले यूसुफ के मम्मी के पास चलते हैं। यूसुफ की मम्मी, आप क्या कर रहे हो? मैं तो बैठी हुई हूँ। मैं चेयर के पास हूँ। मैं यूसुफ बेटा को देख रही हूँ। न जाने कहाँ घूमने गया है। वो तो खेलने गया है। हाँ। अरे हाँ, बेटा यूसुफ तो खेलने गया है। अरे वाह, यूसुफ की बहन भी यहाँ पर है। इसका नाम तो रागनी है। रागनी, आप क्या कर रहे हो? अंकल अंकल अंकल, मैं तो ट्रैक्टर में घूम रही हूँ। ये देखो, मैं तो यहाँ से वहाँ जा रही हूँ। मेरे मम्मी ने मेरे लिए नया ट्रैक्टर लिया हुआ है। अरे हाँ, यूसुफ के मम्मी ने यूसुफ के लिए और उसकी बहन लिली के लिए ट्रैक्टर भी लिया हुआ है। अरे यूसुफ तो यहाँ बैठा हुआ है, पढ़ाई कर रहा है अपने लैपटॉप से। मैं तो लैपटॉप में पढ़ाई कर रहा हूँ। मैं तो लैपटॉप में खेल रहा हूँ। ये देखोगी। जिजिंग जिजिंग जिजिंग। अरे वाह बच्चों, देखो लालू कितना तो खुश है। बेटा यूसुफ, बेटा लालू, आप तो बहुत खुश हो। आप तो बहुत पढ़ रहे हो। वाह, हाँ, मैं बहुत खुश हूँ। अरे ये क्या, ये तो हाथी दादा भी आए हुए हैं। और देखो इनके लिए पकवान बन रहा है। ये देखो नाश्ता बन रहा है। नाश्ते को मैं बनाऊंगी। मेहमान लोगों के लिए नाश्ते को मैं बनाऊंगी। अरे वाह, ये देखो यूसुफ की मम्मी तो नाश्ता बना रही है। ये देखो बच्चों, यूसुफ की मम्मी तो नाश्ता बना रही है। बहुत अच्छे से नाश्ता बना रही है। वाह, हाँ, मैं तो नाश्ता बना के थक गई हूँ। अब बैठ जाती हूँ। देखो बच्चों, ये तो बैठ गई। अमेजिंग। अरे वाह, ये तो हाथी दादा है। वाह, हाथी आया झूम के, खेलने को तो झूम के। यूसुफ के पास आया हूँ। यूसुफ के पास आया हूँ। अरे वाह, देखो हाथी दादा यूसुफ के पास आया हुआ है। हाँ, मैं यूसुफ के पास आया हुआ हूँ। मैं खेलने के लिए आया हुआ हूँ। अरे वाह, यूसुफ के पास तो खेलने के लिए देखो कौन लोग आए हुए हैं। अरे वाह, ये तो डॉग आया हुआ है। और ये तो जानवर आया हुआ है यूसुफ के पास खेलने के लिए। और ये तो स्पाइडरमैन। हाँ, मैं स्पाइडरमैन हूँ। मैं यूसुफ के